हेलो गुड इवनिंग गाइस आज आप देख रहे होंगे ये जो नेचर है और काफ़ी ज़बरदस्त मौसम है। और आज ही अभी जस्ट ये देखो कितना बढ़िया मौसम, ऊपर से बारिश का माहौल बन चुका है। और अभी बस हम कुछ ही देर में यहाँ से जाने वाले हैं, क्योंकि बारिश बहुत तेज़ आने वाली है। और यहाँ पे बारिश इतनी तेज़ आती है कि विदिन सेकेंड्स में हमारे को गिला कर देती है। ठीक है, और छाता तो है। ओके गाइस, ओके बाय।